खतरनाक ब्लॉग है। अभी भी आपने हमारा ब्लॉग लाइक और शेयर ना किया ज़्यादा लोगों से, तो फिर आप देख रहे हैं आपका करता है क्या। और ये जी ड्राइवर साहब है हमारे। और कुछ ये मौसम है जी। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जा रहे हैं जी फैसलाबाद, और फैसलाबाद में पहले तो एक या दो काम है वो करेंगे, उसके बाद फैसलाबाद का थोड़ा फूड ट्राई करेंगे। बड़ा सुना है नाम फैसलाबाद में फूड का, तो देखते हैं बाकी चल के क्या जो सा ना आज इस ब्लॉग के जरिए आप लोगों को हम लोग इंशाल्लाह तो बहुत ज़्यादा एंजॉय भी करवाने वाले हैं। हमारे साथ जुड़े रहिएगा एंड तक इंशाल्लाह। अभी इतना रश नहीं है लेकिन लाइनें लगी हुई हैं जी। कुछ बसेस की लाइनें लगी हुई हैं, कुछ जौन सा जी कंटेनर्स वगैरह आ रहे हैं। जी अभी हमने गट्टू को दिया सरप्राइज। गट्टू को रोड तक का नहीं था पता फैसलाबाद का, और मैंने कहा जी अभी हमने जाना है पिंडी भटियां से फिर जॉनसन हमने अंदर मोटरवे फैसलाबाद जाना। इसको लग रहा था जी हमने शेखपुरा से अंदर चले जाना है, शेखपुरा फरूकाबाद के बाद जड़ावाला वो मनावा वाली साइड से, वो माने वाला वाली साइड से। तो हमने उधर से नहीं जाना, हमने जाना है जी उधर से पिंडी भटियां से जो से ना हम टच करेंगे फैसलाबाद को मोटरवे के थ्रू। ये मोटरवे पे अभी चढ़े ही थे और टूल प्लाजा क्रॉस किया है, और आगे मौसम देखें सुभान अल्लाह कैसा है। आगे लगता है तूफानी बारिश हो रही है, और फैसलाबाद में भाई बारिश हो रही है, और वो बारिश हमारा वेट कर रही है जी। बहुत ही ज़बरदस्त मौसम हुआ है जी भाई। जी आए हैं हम और पार्किंग लाइट्स ऑन कर लिया, आगे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा जी। ऐसे लग रहा है जी धुंध है, और दिसंबर जनवरी का महीना है, लेकिन जी धुंध नहीं है, जून का महीना है, और ये मिट्टी हुई है भाई। ये जिसे कहते हैं ना वो एक स्टॉर्म आ जाना, वाइंड स्टॉर्म कहते हैं, वाइंड स्टॉर्म कहते हैं जी, वो आया हुआ जी अभी मोटरवे पे। और गाड़ियाँ जो सी बहुत स्लो हुई है सारी। पीछे सबने पार्किंग लाइट्स ऑन की हुई है। पीछे जितनी भी गाड़ियाँ आ रही सबने पार्किंग लाइट्स ऑन कर लिया, हमने भी अपनी की हुई है, ये ऑन है। और देखते हैं जी आगे क्या हमें मिलता है। और अभी हम यही सोच रहे थे कि प्लान अपना ना पोस्टपोन कर दें, क्योंकि बाहर जो से ना तूफानी जो से ना बारिश का भी इम्कान है, और आंधी भी बहुत तेज है, और गाड़ी जो से ना फुल जो से ना डोल रही है। अभी हम प्लान अपना पोस्टपोन करने लगे थे, बहरहाल देखते हैं 2-3 किलोमीटर आगे जाते हैं, देखते हैं क्या हिसाब है। बाकी वो अभी वो ट्रक वगैरह भी जो से ना एक लाइन में जा रहे हैं, सबने पार्किंग लाइट्स ऑन की हुई है, और हालात जो से ना ये भी खराब होने शुरू हुए हैं। देखते हैं 2-3 किलोमीटर आगे जाकर क्या हिसाब है। वो देखें ये गाड़ी वाले को जो से ना शदीद जो से ना आई हुई है, आगे समझ आए आप। इधर 40 पर नहीं जाएगा जी, टैंकी भी फुल है हमारी, और स्पीड जो है ना 40 60 20 30 40 60 इतनी की स्पीड ही। और उम्मीद यही है कि आगे मौसम साफ होगा इंशाल्लाह। तो देखते हैं आगे जाके, अभी तो कोई आइडिया नहीं है कि आगे मौसम कैसा मिलता है मोटरवे पे, क्योंकि जो वेदर दिखा रहा है ना वो तो इस टाइम क्लियर दिखा रहा है। ऊपर से मोटरवे ना एरिया सारा ओपन है, साइडों में सारा खुला एरिया होता है, तरफ तो वाला एरिया है, इधर हवा का प्रेशर ज़्यादा होता है। वेदर जो है क्लियर दिखा रहा है, लेकिन हालात कुछ ऐसे हैं। अभी जी हमने किया है गुजरांवाला इंटरचेंज क्रॉस किया है, और हालात वही हैं जी, हालात कुछ ज़्यादा ही बुरे हो रहे हैं। अभी भी हम यही सोच रहे हैं कि यहाँ तो आगे जाए, यहाँ तो वापस चल जाए। और सब क्या सोचा फिर भाई से मौसम बहुत ज़्यादा खतरनाक हो, मेरा यही मशवरा है कि आगे कहीं से ना जीटी रोड पे चढ़ जाते हैं, जो ट्रैफिक थोड़ी ना ज़्यादा होती है। हिरन मीनार का इंटरचेंज आ रहा है, तो देखते हैं अगर कुछ ऐसे ही मौसम रहा तो फिर वापसी जो है ना जीटी रोड वापस हो जाते हैं। मैंने तो गलती से कह रहे थे कि आप लोग अपना ब्लॉग एंजॉय करेंगे, तो मेरे सर बैठी पे आ गई है। यही कोई इंटरचेंज आता है तो देखते हैं, वहाँ तक अगर हालात बेहतर रहे तो ठीक है, नहीं तो फिर हम इंशाल्लाह वापसी की उम्मीद हमारी पूरी है। बट आगे जो सा ना घबराना नहीं है, आपने घबराना नहीं है। आगे पता की है जी, आगे जो सा मौसम साफ है, लेकिन इधर ही हमें ऐसा मौसम मिल रहा है तो बहुत मुश्किल हो रही है हमारे। अभी हम लोग सोच रहे थे हम लोग बाइक पे आएंगे, बाइक टूर करेंगे। अभी शिरोज हमें दे रहा था बाइक, वो कह रही थी बाइक पे चल जाओ, टूर आपको अच्छा हो जाएगा। और
आगे देखिए जी हालात क्या देखिए। इन बाइक पे लड़के मजा बहुत आ रहा है। अभी ये गाड़ी फुल हिल रही है और कोशिश यही है कि हम जो है ना किसी तरह इस तूफान से निकल जाएं किसी तरह। हाँ तो हो गई है। असर का टाइम है अभी तकरीबन हुए हैं 5:30 हुए हैं, 5:30 को हुए हैं, लेकिन मौसम जो है ना काफ़ी ख़राब हो चुका है, बहुत मुश्किल हो रही है। और अब हम जीटी रोड से भी आगे आ गए, यानी गुजरांवाला से भी आगे आ गए। आगे हमें जीटी रोड को ही नहीं मिलना, यहाँ तो हमने जाना है, यहाँ तो हमने फिर जो है ना वेट करना पड़ना है। यहाँ तो हम बर्दाश्त करेंगे ये मौसम, यहाँ तो फिर जो है ना इधर साइड पे लगा के जो है ना इंजॉय करेंगे। कि बड़े बंदे हमें रास्ते में नज़र आए हैं जो गाड़ी साइड पे लगा के बैठे हुए हैं, और आगे आपके सामने जी मौसम, और कुछ ये मौसम है जी। अब जी बारिश स्टार्ट हो गई है। रेस्ट एरिया कोई आता है तो देखते हैं, वहाँ जाके जो है ना आधा घंटा गाड़ी स्टे करते हैं बेहतर हो जाए। और मौसम जैसे ही बेहतर होगा ना फिर जो है ना निकलते हैं। बड़ा अभी तो हालात कुछ ख़राब ही हो रहे हैं, और देखते हैं आगे क्या हमें मिलता है। अभी फ़िलहाल तो बारिश स्टार्ट हो गई है और मौसम भी बहुत ख़राब है जी। आज का बहुत खतरनाक ब्लॉग है। अभी भी आपने हमारा ब्लॉग लाइक और शेयर ना किया ज़्यादा लोगों से, तो फिर आप देख रहे हैं आपका करता है क्या। जी लाइक करना तो अब बनता है, बाकी आगे जी सारे सुस्त हुए हैं, बनता भी है उनका। बारिश स्टार्ट हो गई है जी, और बारिश ने और कुछ ज्यादा काम खराब कर दी है, और गाड़ी ऐसे चल रही है जैसे हम कोई चढ़ाइयाँ चल रहे हैं। बहुत ही काम खराब हो गया। इतना खतरनाक टूर मैंने आज तक कभी नहीं किया। मैंने 10 दिन बाइक चलाई है, लेकिन ऐसा खतरनाक टूर कभी नहीं किया है। वाकई जी ये वैगनर वाले का हौसला है, उसने भी इशारा करा दिया जी इधर से आप आ जाओ। अभी गैलरी रेस्ट एरिया है, वहाँ पे हमने गाड़ी रोकी है, और देखते हैं जी आगे क्या मौसम मिलता है हमें। 10 से 15 मिनट इधर स्टे करेंगे और देखते हैं, हम हालात बेहतर होते हैं तो फिर आगे देखते हैं कि सफ़र करना है चाहिए कि नहीं करना चाहिए। बाकी उम्मीद तो है कि हो जाएगा मौसम सही, लेकिन मौसम वाकई बहुत ख़राब है। ये ऐसा मौसम मोटरवे पे मैंने कभी नहीं देखा। देखिए मोटरवे पे बहुत सफ़र किया मोटरवे पे, हवा बहुत तेज से चलती हुई देखी, लेकिन ये पहले मिट्टी थी, मिट्टी के ऊपर बारिश हो गई, अब जो है ना वो ज़्यादा काम खराब कर रही है। एक तो हवा की वजह से जो है ना गाड़ी भी जो है ना हिल रही है, और देखते हैं जी आगे क्या हिसाब होता है। बाकी गाड़ियाँ सारी रुक गई हैं इधर आके, जितनी रुक सकती थी। इधर सारे पिलर टूट गए हैं, इनके नीचे गाड़ी कोई नहीं खड़ी हुई। देखो गाड़ियाँ जो है इधर भी खड़ी हुई हैं, वो पिछले सारे पीछे पिलर भी खड़ी हुई हैं। अभी गाड़ियाँ आ रही हैं पीछे से भी, तो अभी एक गाड़ी वो सामने आके भी रुकी है। मैं कहता हूँ सामने साइड पे गाड़ी लगा देते हैं। बाकी आगे देखते हैं, आगे जाके थोड़ी लगाते हैं गाड़ी। क्या कहते हैं, उधर चले ना। आज भी उधर चलते हैं, आगे पीछे चलते हैं, थोड़ा सा ध्यान से ज़्यादा पीछे। जी ये हौसला है जी, ये इधर लगाते हैं जी साइड पे गाड़ी। भाई छोटा सा शेयर लिया हमने, ये गाड़ी पार्किंग में लगा दी है। तो वहाँ का प्रेशर, इतनी तेज इसमें बारिश हो रही है ना, ये अब ज़्यादा देख सकते हैं आगे। वो बिलाल सा बंदर आ गए सुखने के लिए।
जी रुके हैं जी अब स्टे एरिया पे वो जरी जहाँ बारिश हो रही थी। और अभी जॉनसन है चाय पीने लगे हैं। देखते हैं क्या अभी ये भाई जॉनसन ना खड़े हुए हैं यहाँ पे, हवा का प्रेशर आ रहा था उनके अपना दरवाजे के आगे खड़े हुए हैं। बहरहाल मौसम बहुत ही ख़राब है, मोटरवे पे मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है। भाई कह रहे हैं जी मुझे भी बीच में लेके आए। दूसरा बिल लेने गए हैं, बिल भी है और चाय जॉनसन हमारी बन गई है। हैं गाड़ी में बदला दे तो मैं कहता हूँ इधर ही भीड़ है। हाँ अब चुका होगा यहाँ चल जी। फाइनली जॉनसन अभी हमने क्रॉस किया स्टे अपना, और स्टे पॉइंट क्रॉस करने के बाद आगे मौसम हमें मिल गया साफ। और अब हम जा रहे हैं जी फैसलाबाद। फाइनली जॉनसन अभी पिंडी पट्टियाँ क्रॉस करने लगे हैं और 3 वे से जनसा 2 वे जाने लगे हैं। फैसलाबाद का आ गया जी बोर्ड, और इधर से हमने लेफ्ट होना है और फैसलाबाद रोड पर चल जाना है। उधर से तकरीबन हमें लगना है, तकरीबन M4 पे लगना है, आधा घंटा लगेगा। आधे घंटे में जौन से हम फैसलाबाद होंगे जी। आगे आए हैं फैसलाबाद से थोड़ा सा तकरीबन 10 किलोमीटर पीछे है, और ये हालात ये हैं, ना आगे का कुछ पता है ना पीछे का कुछ पता है, और हालात वाकई बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं और ये कुछ नज़र ही नहीं आ रहा आगे। और ये स्पीड है हमारी ये, और ना हम गाड़ी रोक सकते हैं क्योंकि डबल रोड है, और ना पीछे कहीं जा सकते हैं कि ये इस रोड पे रोकना बेवकूफ़ी है। बाकी 10-15 किलोमीटर का टोटल रह गया, वो गुजारते हैं। ये वीगो डाला आगे लगा है, और वीगो डाले के पीछे पीछे जॉनसन लगा दी है गाड़ी। और ये जी ड्राइवर साहब है हमारे, और इस टाइम जॉनसन सही तूफानी खेल चल रहा है। कभी बारिश हो जाती है, कभी रुक जाती है, और बहुत जॉनसन मुश्किल रास्ता रह गया हुआ। 10 से 15 किलोमीटर का जॉनसन एरिया है फैसलाबाद का। अभी हम मोटरवे पे हैं और मोटरवे पे ये हालात हैं। तो ये लाइट ऑन हमने की हुई है अपनी, तो आपको कुछ नज़र आ रहा है, लेकिन ये रोड का पता नहीं चल रहा। हम दूसरी लाइन में या तीसरी लाइन में हैं। अब आगे भी कुछ नहीं है, पीछे भी जो है ना एक गाड़ी हमें फॉलो कर रही है, और हम जो है ना अल्लाह तवक्कल जा ही जा रहे हैं। बस कोई पता नहीं क्या रोड है क्या नहीं आगे। बस ये लग रहा है यहाँ हम सेंटर लाइन में हैं, यहाँ हम लास्ट लाइन में, अब पहली लाइन पे आ गए हम। तो ज़रा सेंटर वाली साइड वाला गाड़ी वाले को आगे जाने दे, थोड़ा आसरा कराएगा ये आगे, इसकी HD लाइट है। बस रह गया कोई 5 किलोमीटर रह गया फैसलाबाद, उधर जाके सुकून करते हैं। और वो फैसलाबाद से भी कॉल आई है जी, उधर भी जो है तूफानी बारिश हो रही है। दोपहर में कह रही बहुत हो गर्मी है। अभी वो दोपहर को मुझे मैसेज कर रहा है जी ना आना, इधर गर्मी जो है रिकॉर्डेड गर्मी है। और इधर देखें जी बारिश। फाइनली जो है ना फैसलाबाद जो है टोल प्लाजा पे हम पहुँच गए हैं। और रिफ्लेक्टर का कितना फायदा है, रिफ्लेक्टर का पीछे कुछ भी नहीं था भाई जी। अवॉइड करें जी आप भी दौराने जो है बारिश का सफर ना करें। और ये जी रोड के हालात हैं, और हम निकले तो बड़े शौक से थे, लेकिन अब हमें पता चल गर्मी थी, तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी लाहौर में तब जब हम निकले हैं। और रास्ता कुछ आगे आए हैं तो जी बारिश हो गई। पहले जो तूफानी रेत वगैरह आई है, उसके बाद जो है बारिश हुई है। बारिश होने के बाद तूफानी बारिश हुई है फैसलाबाद में जी, तूफानी बारिश हुई है। अब हम टोल प्लाजे पे आ गए हैं, तो आगे हमने बस 1-2 किलोमीटर और अंदर जाना जी। अभी हम जो है टोल प्लाजा क्रॉस किया और हमारे पास पर्ची नहीं थी, और अंकल कहते जी आप जाएं। यानी हमारा लाहौर से फैसलाबाद का टोल टैक्स जो बनता है वो हमें माफ हो गया। फैसलाबाद इधर जाना है, फैसलाबाद लेफ्ट है जी। वो कहता है जी आप जाएं, आपकी कोई एंट्री नहीं है, ना गाड़ी की एंट्री हुई है ना कुछ। ये आप फैसलाबाद आ गए हैं, गाड़ी लगाई है। अभी जो है ना खाना शाना खाएंगे। और मेरे साहब आ गए हैं। सुरेंद्र भाई कैसा फील हो रहा है?
ठीक है ये जैसे हम लोग मौजूद हैं जी फैसलाबाद के सबसे मशहूर जगह घंटाघर। इधर आज हमारी दावत भी भाई साहब ने कर दी है। यह फूड सेंटर है कोई अलमरूफ पहलवान कढ़ाई गोश्त जंग बाज़ार वाले, तो इनके पास आज हम लोग आए हैं। बिलाल साहब नजर नहीं आ रहे, बिलाल साहब किधर गए? वो जा रहा है अंदर। ये खाना खाने आए हैं, खाना खा रहे हैं। और खाना खाने के बाद जी हम कहाँ जाएंगे? सीधा घर। ये जी खिला खिला के हमें इसने पागल कर दिया। कह रहा लोड़िए जेडे है ना बहुत खांदे ने ते आ फिलहाल खाई जा रहे हैं फैसलाबादी। जी आए थे ये फूड सेंटर, इधर से खाना खाया, अब हम निकलने लगे हैं। जुनेद कह रहा जी एक और जगह जाना है, जान ही नहीं छोड़ा, कह रहा सुबह जाओ। और हमारे पास जो है अभी बिल्कुल टाइम नहीं है, कल एक जगह और जाना हमने। अब नवीर साहब गाड़ी निकाल रहे हैं और आगे चलते हैं, देखते हैं अब क्या आगे के क्या सीन है। ये घंटाघर के बिल्कुल साथ ही है भाई, बहुत ज़बरदस्त इसका खाना है। फूड सेंटर है, बहुत ज़्यादा रश है इनका, जिस रश चेक कर सकते हैं आप। सामने भी इनके लगे हुए हैं, साथ गली में भी इनके ही हैं, वो पीछे भी कॉरिडोर भी बने हुए हैं। अच्छा जी जुनेद साहब। ओके भाई, अल्लाह हाफिज़, खैरियत से आप घर जाओ। और बहुत इन्होंने कहा जी रुक जाओ, लेकिन हमने जॉनसन आपकी मर्जी है भाई, सुबह जाना है एक दो जगह, तो इसलिए जॉनसन। अच्छा जी अल्लाह हाफिज़। भाई अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। ओके जी। जी अब हम जा रहे हैं लाहौर वापस। अभी टाइम हुआ है 11 बजे और 1 बजे इंशाल्लाह हमने जॉनसन लाहौर पहुंच जाना। जी फैसलाबाद से तो हम लोग फ्री हो गए थे, बहुत अच्छी उन्होंने हमारी खातर तवाज़ा की, हमें खाना खुना खिलाया। तो हम इसके भाई को वॉशरूम आ गया, एमरजेंसी वॉशरूम मोटरवे पे। अभी चढ़े थे हम मोटरवे को भेजने, कहते रही एमरजेंसी वॉशरूम आया, तो हम लोग इधर ये आराम का बनी हुई है कोई, तो उधर हम लोग इस टाइम आए हैं। जाओ होकर आओ मेरा भाई। ये मुझे स्कर्दू का, हाँ स्कर्दू हमजा का लग रहा है, उसके ऊपर बैग पैक हुआ है सारा, ऊपर बैग वगैरह नहीं होते। चलो करके आओ, बीच में ना कर देना।